सोल्यूशन तो प्रश्न एक एक, एक वाक्य में उत्तर दीजिए लेखक को कौन कौन सी बीमारियां रहती थी तो जवाब लेखक को जुकाम बुखार खांसी सिर दर्द आदि बीमारियां रहती थी बीजो लेखक एलोपैथी का उपचार क्यों नहीं कराते थे तो लेखक एलोपैथी का उपचार नहीं कराते थे क्योंकि वह मंगा होने के कारण उनकी शक्ति से बाहर था त्रिजु बचपन जी को मुक्ता प्रसाद जी ने कौन सा उपचार बताया था बच्चन जी को तो मुक्ता प्रसाद जी ने बच्चन जी को लुई कोने के पानी के प्रयोग से रोग, द, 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 रोग दूर करने का उपचार बताया था बीजू सविस्तर उत्तर दीजिए पहलू लेखक बीमारी में भी क्यों काम करते थे तो जवाब लेखक की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी घर का खर्च निकालने के लिए वे स्कूल में पढ़ाते थे और ट्यूशन करते थे आराम करने से वे ये दोनों काम नहीं कर सकते थे बिना आमदनी के घर कैसे चलता छोटे भाई सालीग्राम की आमदनी भी अधिक नहीं थी महंगी दवाएं भी उनके लिए सिर दर्द थी इसलिए मजबूरी में बच्चन जी बीमारी में भी काम करते थे बीजू लेखक की बीमारी सुनकर श्यामा कर तुरंत क्यों संभल गई? तो डॉक्टर मुखर्जी ने बच्चन जी को तपेदिक यानी कि क्षय की बीमारी बताई थी તો પત્ની શ્યામા સુના તો કાપ ઉઠી પલ ભરુભવ કર્ભલ ગઈ હવે વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે વેટ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન નીચે મુજબ માહિતી મળવાની છે તમને જેમાં બધા જ વિષયના પાઠ્યપુસ્તકના પ્રકરણી સમજૂતી વિડીયો ગણિત છે એ કલ્પેશ વિજ્ઞાન છે એ સાગર સર સામાજિક વિજ્ઞાન પરેશ સર ઇંગ્લિશ રાકેશ સર ગુજરાતી ધારા મેડમ આમ બધા જ વિષયના પાઠ્યપુસ્તકની પ્રકરણની સમજૂતીના વિડીયો અભ્યાસ અને સ્વાધ્યાયની સમજૂતીના વિડીયો વિષય પ્રમાણે મટિરિયલ પરીક્ષા માટે ઉપયોગી અસાઇનમેન્ટ અને પરીક્ષાના પેપરની સમજૂતીના વિડીયો એકમ કસોટીની સમજૂતીના વિડીયો આ બધું જ તમને વેટ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની જે એપ્લિકેશન ગૂગલ પ્લે સ્ટોર ઉપરથી ડાઉનલોડ કરી અને મેળવી શકશો તમારા મોબાઈલ નંબર નક વિશે ઓપન થશે એટલે સेंड ઓટીપી કરશો એટલે ચાર આંકડાનો ઓટીપી આવશે નાખશો તો પેડ કોર્સમાં જુદા જુદા પેડ પ્લાન एग्जाम પેપરમાં પેપરો 3 થી 12 માં 3 થી 12 ધોરણના વિડિયો તમારો ધોરણ સિલેક્ટ કરી વિષય પ્રમાણે વિડિયો જોઈ શકશો ત્રીજો લેખક કો એસા ક્યું લગા કે ઉને શ્યામા કે લિયે જીને કા સંઘર્ષ કરના ચાહીએ તો બીમારી મે લેખક કો कर्ज चुकाने की चिंता खाई जा रही थी उन्होंने अपने आपको मरने के लिए छोड़ दिया था लेकिन तभी उन्हें श्यामा का ख्याल आया उन्हें सोचा कि उन्होंने श्यामा के लिए तो कुछ किया ही नहीं उसके लिए कुछ करने लायक उनकी स्थिति ही नहीं थी अब यदि अपने कल्च का भार भी उस पर छोड़ जाए, तो उनके जैसा अपराधी कौन होगा ये सोचकर उन्हें लगा कि उन्हें श्यामा के लिए जीने का संघर्ष करना चाहिए चौथु बच्चन जी की पारिवारिक आर्थिक विपन्नता के बारे में अपने विचार प्रकट कीजिए तो पत्नी श्यामा के साथ हरिवंश राय बच्चन जी का जीवन अत्यंत संघर्ष में रहा आय के ठोस साधनों से वे वंचित थे वे स्कूल में पढ़ाते थे ट्यूशन करते थे अपनी किताबों से भी कुछ पैसे मिल जाते थे फिर भी खर्च पूरा नहीं पड़ता था छोटे भाई शालिग्राम का वेतन बहुत कम था बच्चन जी की बीमारी के बाद तो स्थिति और भी चिंताजनक हो गई महंगी दवाई खरीदना मुश्किल हो गया पिता ने घर बेचकर पुत्र का इलाज कराने की बात की सही समर समय पर इलाज न मिलने पर श्यामा की मृत्यु हुई इस प्रकार बच्चन जी की पारिवारिक आर्थिक विपन्नता का दारुण रूप इस संस्मरण में व्यक्त हुआ है त्रिजु तो नीचे दिए गए वाक्यों का भावार्थ समझाइए पहले बीमारी अमीरों की हरम जदगी है गरीबों को उसे अपने पीछे न लगाना चाहिए तो जवाब बीमारी अमीरों का हरामीपन है वे बीमारी में काम न करने का बहाना बना लेते हैं पैसा होने के कारण उनकी ये कम काम चल जाती है। गरीबों को तो रोज मेहनत करके रोजी कमानी पड़ती है तो इसलिए गरीबों को बीमार होने से बचना चाहिए बीजू काम के पीछे बुखार भागे काम न करने वाले को मामूली बिखार भी बहुत तेज लगता है वह उसे दूर करने के लिए दवा लेता है लेकिन दृढ़ मनोबल वाले मनोबल वाले व्यक्ति साधारण बुखार को कुछ नहीं गिनते बुखार में वे अपने काम में लग, लगे लगे रहते हैं। उनका बुखार अपने आप ठीक हो जाता है शब्द तो समूह के लिए एक शब्द बताइए जहां शरण लिया जा सके शरण स्थल बीजू जो, जो बरस जीने का आशीर्वाद सौ बरस जीने का आशीर्वाद सतायु शुभ मार्ग पर चलने वाला आशीर्वाद स्वस्ति पंथा विरोधी शब्द चिकना खुरदरा કલશ શાંતિ મધુ કટુ વિમુક્ત બુદ્ધ બુદ્ધ તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો સરસ મજાનું સોલ્યુશન થયું તો આવી રીતે તમારે હોય તમામ મટીરિયલ એપ્લિકેશનમાંથી મળી જશે તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરજો અહીંયા સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત